दोस्तों, आपकी नज़र में भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन है? क्या सीएसटी मुंबई? गलत। क्या न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन? गलत। क्या चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन? ये भी गलत। तो आइए बताते हैं फटाफट भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन है। यह है हावड़ा जंक्शन, जिसमें टोटल नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म 23 है। और दूसरी नंबर में आती है सियालदह रेलवे स्टेशन, जिसमें टोटल नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म 21 है। और तीसरे नंबर में आती है मुंबई के सीएसटी छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, जिसमें टोटल नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म 18 है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर करें।